નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મિત્રો આજે આપણે આ વિડિયોની અંદર ધોરણ આઠ વિષય હિન્દીની સ્વ અધ્યયન પોથીનો ભાગ છનો પાઠ નંબર પાંચ દોહેની વાત કરવાના છીએ તો અહીંયા મિત્રો સ્વધ્યન પોથીના ભાગ છના હિન્દીના પાઠ પાંચનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન છે મિત્રો આવા સરસ મજાના સોલ્યુશન મેળવવા માટે આપણી ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને આ વિડીયો તમારા મિત્રો સાથે શેર કરો तो मित्रों शुरू करिए छे धोरण तो आठ विषय हिंदी नी स्वाध्यान पोथी भाग छ नो पाठ नंबर पांच दोहे तो मित्रों यहाँ प्रश्न पहलो आवे छे सही विकल्प चुनकर बॉक्स में राइट का निशान कीजिए तो पहलो कबीर सबकी खैर चाहते हैं बीजू कबीर ने साई शब्द का प्रयोग किसके लिए किया है भगवान त्रिजू रहीम मांगने वाले मनुष्य को कैसा समझते है मरा हुआ त्यार पी उद्यम का अर्थ है परिश्रम पांचवू जामे कुटुंब समाया का अर्थ क्या होता है पूरा परिवार पूरा परिवार रहे छठू रहीम के मतानुसार कैसे लोग मरे हुए समान होते हैं मांगने वाले सातवू कंचन शब्द का समानार्थी शब्द सोना त्यार त्यारे प्रश्न बे प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहलू कबीर साई से कितना मांगते हैं कबीर साई से उतना ही मांगते हैं जिससे उसका परिवार पल जाए वे स्वयं भूखे न रहे और अतिथि साधु भी भूखा न जाए त्यार बीजू बिना सोचे कार्य करने से क्या होता है बिना सोचे समझे से काम करने के लिए हानि होती है बाद में पछताना पड़ता है और काम बिगड़ जाता है त્યાર પછી ત્રીજું અને ચોથું ત્રીજું રહીમ બડે લોકોની ક્યા વિશેષતા બતાતે રહીમ કહેતે હૈ કી બડે લોગ દાન દેતે સમય ઘમંડ નહીં કરતે વે નમ્ર રહેતે હૈ ઓર ઉપકાર કરકે ભી અહંકાર નહીં દિખાતે ચોથું ઉત્તમ પ્રકૃતિ કે લોગ કી ક્યા વિશેષતા હૈ ઉત્તમ પ્રકૃતિ કે લોગ બુરે શંકા કા પ્રભાવ નહીં લેતે વે અપની અચ્છાઈ ઓર સજન્તા બનાયે રખતે હૈ મિત્રો વિડિયો સારો લાગ્યો તો ખાસ ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ કરવાનું ભૂલવાનું નથી આ વિડિયો તમારા મિત્રો સાથે શેર કરો અને આપણી ચેનલ મેથ્સ બાય પંકજ કાપડીને સબસ્ક્રાઇબ કરો પાંચમો તુલસીદાસ કਿਸકે ઘર નહીં જાના ચાહતે તુલસીદાસ એસે વ્યક્તિ કે ઘર નહીં જાના ચાહતે જ્યાં સંતોષ કા સન્માન ન હો ઓર ભગવાન કા નામ ન લિયા જાતા હો પ્રશ્ન 3 પ્રશ્નો કે ઉત્તર લખીએ પેલું ચંદન કે ઉદાહરણ દ્વારા रहीम ने क्या कहा है रहीम ने चंदन का उदाहरण देकर कहा कि उत्तम स्वभाव वाले लोग बुरे लोग के बीच रहकर भी अपनी अच्छाइयाँ नहीं छोड़ते जैसे चंदन पर साप पटने पर भी चंदन अपनी शीतलता नहीं छोड़ता बीजू कभी कबीर बाजार में खड़े क्या मांग रहे कभी बाजार में खड़े होकर सबकी कुशलता और भलाई की कामना कर रहे हैं वे चाहते हैं कि किसी से उनसे बेर न हो खास मित्रों वीडियो सारा लगे तो अपनी चैनल महेश बाय पंकज का अपने सब्सक्राइब करो आ वीडियो तुम्हारा तो मित्रों साथ शेयर करो तीजू रहीम के मतानुसार सबसे पहले कौन मर चुका है रहीम के अनुसार मांगने वाला मनुष्य सबसे पहले मर चुका है चौथो तुलसीदास जी सच्चा स्वागत किसे मानते हैं तुलसीदास जी भगवान का नाम लेने और संतों का आदर करने को सच्चा स्वागत मानते हैं पांचवो विद्या धन कैसे प्राप्त होता है विद्याधन परिश्रम अध्ययन और गुरु कृपा से प्राप्त होता है चौथो प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहलू कबीर किस तरह के व्यक्ति है कबीर सरल संत स्वभाव और सबकी भलाई चाहने वाला व्यक्ति है वे किसी से बेर नहीं रखते बीजू जग में किसकी हसी होती है जग में मांगने वाले की हंसी होती है त्रीजु हमें बुरे व्यक्ति की संगति क्यों नहीं करनी चाहिए बुरे व्यक्ति की संगति से हमारे स्वभाव और आचरण पर बुरा प्रभाव पड़ता है इसीलिए हमें उनसे दूर रहना चाहिए चौथो तो हीरे के उदाहरण द्वारा रहीम जी क्या समझाना चाहते हैं? रहीम जी कहना चाहते हैं कि सच में बड़ा व्यक्ति अपनी बड बड़ा, बड़ाई खुद नहीं करता जैसे ही हीरा अपने मोल की प्रशंसा स्वयं नहीं करता पांचवो तुलसीदास प्रेम और धन से किस महत्व देते हैं क्यों किसे महत्व देते हैं क्यों तुलसीदास प्रेम को धन से अधिक महत्व देते हैं क्योंकि प्रेम से ही सच्चा सम्मान और खुशी मिलती है प्रश्न पांच दो हो के भावार्थ लिखिए तो आर इतना भावार्थ है कबीर भगवान से प्रार्थना करते हैं कि उन्हें इतना ही दे जिसके उसका परिवार चल जाए वे खुद भी भूखे न रहे और उसके यहाँ आने वाले साधु भी भूखा न जाए खास मित्रों वीडियो सारो लगे तो अपनी चैनल सब्सक्राइब करने भूलवा नहीं पीछे बीजो है दोह एन भावार रहीम कहते हैं कि सच में बड़े लोग अपनी प्रशंसा नहीं करते जैसे हीरा कभी नहीं कहता कि मेरी कीमत लाखों की है त्यार पीजू इस दोहे में तुलसीदास जी कहते हैं कि जहाँ मेहमान के आने पर खुशी न हो आंखों में प्रेम न दिखे वहाँ नहीं जाना चाहिए चाहे वहाँ सोने की क्यों न बरसाता हो त्यारछी चौथों छे इस दोहे का अर्थ है कि परिश्रम में बिना विद्या नहीं मिलती जैसे पंखा जलाए बिना हवा नहीं मिलती वैसे ही मेहनत किए बिना ज्ञान प्राप्त नहीं होता

संत रहीम से हमें सीखा है कि बड़े लोगों को घमंड नहीं करना चाहिए अच्छे स्वभाव वाले लोग बुरी संगति में भी अपनी अच्छा नहीं छोड़ते त्यार त्रिजु। संत तुलसीदास जी से हमें सीखा ही कि जहाँ प्रेम और सम्मान न हो वहां नहीं जाना चाहिए हमें धन से अधिक प्रेम को महत्व देना चाहिए और संतों का आदर करना चाहिए त्यार प्रश्न सात दिए गए शब्दों का समानार्थी देकर वाक्य प्रयोग कीजिए पहला कुटुंब એનો સમાનાર્થી પરિવાર મેરા પરિવાર બહુ છોડા હે પછી ખેર એટલે કુશલ મે આપકી કુશલતા કે કામના કરતા હું ત્રીજો आवाज એટલે થોની મંદિર સે ઘંટી કી ધનિયા રહી હે કંચન એટલે સોના સોના એક કીમતી ધાતુ હે આ રીતે તમે સમાનાર્થી શબ્દ નીચે વાક્ય લખ્યા છે ત્યાર પછી પ્રકૃતિ એટલે સૌભાવ uska swab bahut acha hai छठू मेहनत એટલે પરિશ્રમ પરિશ્રમ છે ही સફળતા ملتی છે પછી પૂંજક એટલે સાપ સાપ જંગલ મે રહેતા છે પછી કુસંગ એટલે बुरी संगति અમે बुरी संगति से दूर रहना चाहिए ત્યાર પછી દામ એટલે મૂલ્ય ઈસ વસ્તુ કા મૂલ્ય બહુત અધિક હે ચતુ એટલે 4 મેરે પાસ 4 કિતાબે હે ત્યાર પછી પ્રશ્ન 8 અપને વિચાર લખીયે यदि भगवान आपको कुछ मांगने के लिए कहें तो आप क्या मांगना चाहेंगे यदि भगवान मुझे मांगने के लिए कहें तो मैं ज्ञान अच्छे संस्कार और स्वास्थ्य जीवन मांगूंगा स्वस्थ जीवन मांगूंगा मैं अपने परिवार की सुख समृद्धि भी मांगूंगा मैं चाहता हूँ कि सब लोग खुश रहे त्यार पी बीजू अच्छे व्यक्ति की संगत से आपको क्या क्या लाभ होते हैं अच्छे व्यक्ति की संगत से हमें विचार अच्छे विचार मिलते हैं हमारा स्वभाव सुधरता है और हम सही रास्ते पर चलते हैं हमें जीवन के आगे बढ़ने की प्रेरणा मिलती है। त्यार लोग किस किन किन कारणों से भीख मांगते हैं लोग गरीबी बेरोजगारी और लाचारी के कारण भीख मांगते हैं कुछ लोग बीमारियां या सहारे के अभाव में भी भीख मांगते हैं चौथों लोग धर्म के नाम पर कौन कौन से आडम्बर करते हैं लोग धर्म के नाम पर दिखावा करते हैं बाहरी पाठ पूजा व्रत और दान का प्रदर्शन करते हैं पर मन में सच्चे नहीं होते निम्नलिखित उत्तर में ऐसी पहले का निर्माण कीजिए मकान ईट पत्थर से बना सबको देता आस धूप बारिश से बचाता बताओ उसका नाम खास पची चार पाई चार पैर का बिस्तर है सोने के काम दिन भर की थकान मिटाइए नाम बताओ भाई आ रीतनी पहलिया बनावनी चाहिए मित्रों विडियो सारो लगे तो खास अपनी चैनल सब्सक्राइब करो चिड़िया छोटा सा पंछी उड़ जाओ मीठे गीत सुनाओ आसमान में पंख फैलाओ बताओ क्या कहलाए खड़ी टिक टिक कर रहती है समय में समय हमें बदला बत, बतलाइए दीवार या पत्थर में रहती है नाम बताओ भाई त્યાર પછી પુસ્તક જ્ઞાન કા ભંડાર હું ભંડાર હે પટને મે આયે કામ ચૂપચાપ અમે ખીત ચૂપચાપ અમે શિક્ષા ચૂપચાપ અમે શીખاتی હે બતા ઉસકા નામ તો આ રીતની પહલિયા થી ત્યાર પછી પ્રશ્ન 10 આપકી મનપસંદ પહલિયા લખીયે મિત્રો ખાસ ચેનલ ને સબસ્ક્રાઇબ કરવાનું ભૂલવા નથી જેથી આપ તમને સ્વતંત્રપદી ભાગ 5 6 દરેક સોલ્યુશન મળી જાય પહેલું એસી કોનસી ચીજ હે જો ચલતી ફી હે पर कहीं जाती नहीं तो घड़ी त्यार पछी बीजी ऐसी कौन सी चीज है जिसके पास पंख नहीं फिर भी उड़ती है पतंग एक थाल मोती से भरा सबके सिर पर ओंधा धरा उत्तर छे आकाश तो मित्रों आ तो आपणो धोरण आठ विषय हिंदी स्वाध्यन पोथी भाग छना पाठ नु संपूर्ण सोल्यूशन जोयुं મિત્રો આવા સરસ મજાના સોલ્યુશન માટે આપણી ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરો અને આ વિડીયો તમારા મિત્રો સાથે શેર કરો બીજું કે મિત્રો ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં આપણી શાળા શિક્ષક એપ્લિકેશન લિંક આપી છે ત્યાંથી એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરી આ પાઠની પીડીએફ તદ્દન ફ્રીમાં મેળવી શકો છો